स्नाक्स दुकान रे मां पुओ चलाई बेआईन कफ सिरप बेपार विशेष सूत्रु खबर पाई माड़ी बसला एनटीपीसी पुलिस अनुगुल तालचेर रे एक दुकान रु जबत होईछि 697 कफ सिरप बोतल एनडीपीएस एक्ट अनुसार उभय को गिरफ्त करिछि पुलिस। कटक खुंटुनीरू ए बेआईन कफ सिरप अणा जाइतबा स्वीकार करिसेंति अभियुक्त। पुलिस ए घटना रे अधिक तदंत जारी रखिछि। ऑपरेशन प्रहार अधीन रे अनुगुल पुलिस रो निशा व्यापारी उपरे चढ़ाऊ जारी रहिछि। तेबे संपर्क रे अधिक अपडेट पई प्रकाश महांती आम प्रतिनिधि जोड़ी फोन लाइन रे। प्रकाश, दुकान थिला स्नैक्स रो अर्थात जलखिया बिक्री करिवार दुकान, किंतु केउ परिस्थिति रे किभली भाबरे मां पुओ एठारे बेआईन भाबरे कफ सिरप बोतल बिक्री करुथिले, पुलिस को किभली सूत्ररू खबर मिलिला एवं वर्तमान जेहेतु अभियुक्तों को गिरफ्त करा जायछि, अपडेट कोन आसुछि? देखो मन जो एनटीपीसी थाना अंचल एक स्नाक्स और बिस्कुट दुकान जो बिस्कुट रे जलखिया मिले लोक जलखिया करती किंतु ऊपर जलखिया थिला भितर थिला जो कफ सिरप रही से कफ सिरप बिक्री करते ये कफ सिरप कटक रू आसाला एने पूर्व पुलिस पाखे बहुत अभियोग होता पुलिस थाना रखी आज एनटीपीसी पुलिस विशेष सूत्र खबर पाइला जिते से कफ सिरप बिक्री होता मारी बसला निकटू 696 बोतल कफ सिरप जोटा कि प्रत्येक बोतल 100 मिलीग्राम थी बोतल 696 गोटे धरता सहित 2 जन को अभियुक्त जो मैंने अच्छे बेआईन भाव में कफ सिरप बिक्री करुले से 2 जन को गिरफ्त कर कथा हूँ ये कफ सिरप आसूला कौटू पुलिस छानबीन बेले जना पड़ी कटक खुंटुणी अंचल ये कफ सिरप गुड़िक आसूला अनुगुल को अनुगुल आसी सीधा सड़क एनटीपीसी थाना अंडर से दुकान में पहुंचीला एठार लोक मैंने किंतु प्रकाश ये अभियुक्त माने काहाकू कफ सिरप बिकुथिले, केउ माने एमानठारु कफ सिरप किणी नेउथिले एवं जेउ माने भी किणिकी नउथिले सेमानक पाखरे ये खबर केमिति थिला जे एही स्नैक्स दुकान रे ही कफ सिरप बिक्री करा जाउछि बोली, आ जदिबा से माने किणिकी नउथिले आको को काम रे लगौथिले? प्रकाश मंदाकिनी आप जानते बर्तमान पूरा सारा राज्य में पुलिस ऑपरेशन प्रहार चलती निशा को बेआईन निशा कारबार को कोई भाव कंट्रोल को अणा जापर जो मैंने निशा कारबार बेआईन भाव कर उचित शिक्षा दि जापर ऑपरेशन प्रहार कंटिन्यू चली सूत्र आप जानते जो एनटीपीसी अंचल जो स्नैक्स बिस्कुट दुकान से जो कफ सिरप बेआईन भाव आणुले से जो मैंने साधारणतः निशा सेवन करते जो मान सब निशार आवश्यकता थाए जेहेतु ऑपरेशन प्रहार चली विभिन्न आड़े जानते बेआईन मद बा चोरा मद कारबार को बंद कराई किंतु जो मैंने निशाड़ी अच्छा से कफ सिरप को किणिकी 200 ml 100 ml 300 ml पीउले जहाँफल से निशा होता ये खबर जिते पुलिस हाथ लगी खबर पुलिस विभिन्न समय ट्रैप करता स्कानर रखा आज जिते कफ सिरप को लोक मैंने जो मैंने निशा सेवन करुले से समय पुलिस चढ़ाऊ कर 696 बोतल एक कफ सिरप को जबत करता जो कफ सिरप गुड़ से निशा आकार सेवन करुले किंतु कटक खुंटुणी अंचल जो अच्छा औषध दुकान कही जहाँ खबर मिली औषध दुकान में बिक्री कफ सिरप से आनिक चोरी बिक्री करते पुलिस पूरा कड़ा ठोस सबद लगिला पुलिस को चढ़ाऊ करता उभय को गिरफ्त कर चेर केवल अनुगुल खुंटुणी जाए अच्छी ना अनुगुल आउ कौन अंचल जाइए बर्तमान पुलिस खोलताड़ जारी रखी। ओके प्रकाश, जेहेतु खोलताड़ जारी रखी वर्तमान पुलिस नजर रखी घटना पर बहुत बहुत धन्यवाद प्रकाश, आपंकर तमाम सूचना।